बेआईन कफ सिरप कारबार रोकवाकू नुआ प्लान नाइट कोच बस विभिन्न संदिग्ध स्थान में हेब जांच एने ड्रग्स इन्स्पेक्टर सूचना देइछंती। पार्वण पूर्व निशा कारबार रोकवाकू एभली पंथा अपना जाइछि। चढ़ाऊ पाई अबकारी विभाग पक्षर स्वतंत्र टीम गठन करा जाइतिबा नै भुवनेश्वर अबकारी थाना अधिकारी सूचना देइछंती। गतकाली रवि टकी छकरू बहु परिमाण रे कफ सिरप जबत होइतला। गिरफ अभियुक्तों ठारू एही कारबार पछरे थिबा मास्टर माइंड विषय सूचना मिली। गंध हेउनथुबारु युवपीढ़ी एबे संभ्रांत परिवार पिला एहाकू सेवन करुछंती एवं राजधानी रे एहार कारबार मध्य चली जहाकू नै स्वतंत्र प्लान अबकारी विभाग पक्षरु प्रस्तुत करा जाइछि। कोडेन कंटेंट कफ सिरप आम ओडिशा रे बिक्री हो पारिबो नाही, कारण से कोडेन फॉस्फेट नामक जो केमिकल मिसे सेटा ओपियम डेरिवेटिव माने आपण जो अफिम कहउचंदी पपी अफिमर गोटे डेरिवेटिव। तेणु सेटा बहुत आडिक्टेड जिनसटा जदि ताको रेगुलारली यूज करा जाए से आडिक्टेड हबार पॉसिबिलिटी अच्छी। सेतिपई आमर से मेडिसिनटा पर्टिकुलारली ओडिशा रे बैन अच्छी। तेणु एटा को जो माने निशाखोर जो मानकर अत्यधिक निशा दरकार से मानक पई चोरारे आनी ए द्रव्य व्यवसाय करा जाए। तो जो पर्टिकुलर लोकटी को आम धरीचु सी यही जिनस को छत्तीसगढ़ रायपुर अंचल आणिकी एठी व्यवसाय करने व्यवसाय करुला आम हाथ में धरा पड़ी। दुकान में तो पर्टिकुलर ये जिनस रखती ही ना, चोरारे व्यवसाय करने से रखी। तेणु चोरा आकार में विभिन्न प्रकार जो मैंने आडिक्टेड पर्सन विक्रय करुला चढ़ा रेट में विक्रय कर जोटा आम कोडेन कंटेनिंग कफ सिरप जोटा अच्छी से मेनली से मिसयूज हो निशा हिसाब से। तो तापरे बर्तमान रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट गोटे बैन लिस्ट जो कर 14 फॉर्मुलेशन रे से कोडिन प्लस क्लोरफेनामाइड जोटा आम एस्कफ जोटा आगुरी आसला। तो सेटा आम सेंट्रल गवर्नमेंट 3/6/2023 बैन कर। तो से बैन हिसाब से कोडिन कंटेनिंग से जो कफ सिरपटा से बिक्री करा बैन। बट रिसेंटली आम जोटा काली गतकाली एक्साइज डिपार्टमेंट आम खबर पाइलु जे से माने गोटे 203 कफ सिरप बटल रवि टकीज पाखे धरी। तो से जो सेटा मे भी सेटा कौन सी रिटेल किंबा आमर होलसेल मेडिसिन सप्लाई रे आसीनी। सेटा स्मगलिंग हिसाब रे जोड़ा कि एमती आसे सब कलकाता रायपुर जो बॉर्डर एरिया थ्रू वेस्टर्न ओडिशा रु सेटा आसी जी प्रिलिमिनारी से माने हमको इनफॉरमेशन देइछंती। तो सही बेसिस रे आमे देखु से आमर सेटिकर रेंज जो अच्छा ड्रग्स इंस्पेक्टर से जाइए सैंपलटा ड्र करेंगे और टेस्टिंग करेंगे आउ देखा आम से प्रॉपर्ली से कंपनी रो प्रोडक्ट्स गुड़ा केमती स्मगलिंग को जाऊँगी बाहर को। तो सेटा भी आमे इन्वेस्टिगेशन